Can you tell me how many colors are there in the rainbow? There are 7 colors. Okay, can you tell me the name of those color? Yes, violet, indigo, blue, yellow, green, red, orange, red. Okay, and who is the Prime Minister of India? Shri Narendra Modi. And who is the President of India? Shri Ram Nath Kovind. Okay. And where is the capital of India? New Delhi. And where is the capital of Bihar? Patna. Okay. Oh, where? Okay, can you tell me the name of your finger? Yes, thumb, index finger, ring finger, little finger. Okay, how many fingers are there in your hand? 10. Okay, nice. Achha, Ashi, tell me one thing. Yes. We wear jackets in which season? Cold. Winter season. That is called winter season. Winter season. Okay. And we use umbrella in which season? No. In which season we use umbrella? Raining season. Rainy season. And sunny season too. Okay. That's nice. And tell me in which season we use AC? And cold ice cream, in which season we use these things? Hot. That is called summer season. Summer season. Yes, that is called summer season. Summer season. Okay, Ashi, tell me one thing. Yes. What is the color of your hair? This is a black. This is black color? Yes. And what is the color of your teeth? White. Okay, that's cool. Okay, tell me one thing. Yes. How many nose you have? One. How many eyes you have? Two. Okay, and how many ears you have? Two. How many hand you have? Two. How many legs you have? Two. You have two legs? Yes. Okay, can you tell me one thing? Yes. What your father do? He works in a bank. Your father works in a bank? Yes, ma'am. Yes, mommy. Your father works in a bank? Yes, ma'am. Yes, mommy. Okay, that's nice. Ashi, which is your favorite subject, Hindi, English or Maths? English. You love to read English? Yes. You love to write English? Yes. Okay, can you tell me the spelling of apple? Yes. What is the spelling of apple? Yes, A-L-P-L-E, apple. And what is the spelling of mango? You don't remember the spelling? No. Okay, koi nahi. Do you remember any table? Just two. And one, two. Oh, can you tell me the table of two? Pehle one se start karte hain. Okay, one se start karte hain. Welcome back to my channel, Mommy's Planet India. अभी आपने एक वीडियो देखा होगा आशी का, जहाँ मैं randomly उसे चीज़ें पूछ रही हूँ. तो आशी भी अब almost 4.5 साल की है, 5 साल की होने वाली है. तो यहाँ पे मैं इस वीडियो की हेल्प से बताना चाह रही थी कि बच्चे को कैसे पढ़ाना और क्या क्या पढ़ाना है. तो आप डिटेल में जाते हैं और बताते हैं, अगर आपके बच्चे 4 से 5 साल के हैं तो उनको आप क्या क्या पढ़ाएं सब्जेक्ट वाइज और क्या क्या चीज़ें आप बताएं, क्योंकि होम स्कूलिंग हो रही है. अगर बात करें ऑनलाइन क्लासेस की तो वो भी घंटे 1.5 घंटे 2 घंटे की होती है, तो बच्चे वहाँ बहुत ज़्यादा नहीं सीख पाते हैं. तो ओनस हम पेरेंट्स पे आता है कि बच्चों को पढ़ाना है. तो 4 से 5 साल के बच्चों को क्या पढ़ाएं, सबसे पहले सब्जेक्ट वाइज बात करते, ठीक है? हिंदी, इंग्लिश, मैथ, सोशल अवेयरनेस, ठीक है? इन 4 कैटेगरी में बांट के अब बताएंगे. तो पहले अगर मैं बात इंग्लिश की करूँ तो इंग्लिश में बच्चों को अल्फ़ाबेट आप पहचानना, बिग अल्फ़ाबेट लिखना, स्मॉल अल्फ़ाबेट लिखना, उनको मैच करना, अल्फ़ाबेट के फोनिक साउंड, इसके बाद अल्फ़ाबेट से क्या वर्ड बनते हैं, जैसे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बनाना, सी फॉर कैट, इनके स्पेलिंग भी मोटा मोटी बच्चे अब याद करने लगते हैं. इसके अलावा बच्चे ए अल्फ़ाबेट से डिफरेंट लेटर्स भी बता सकते हैं, उनको मैच कर सकते हैं, फोनिक साउंड तो है ही. इसके अलावा बच्चे इंग्लिश में काफ़ी सारे पोएम्स एक्शन के साथ बता सकते हैं. तो ये अगर बच्चे 4 से 5 साल के हैं तो ये चीज़ें आपको करवानी है. इसके अलावा बात करते हैं हमारे हिंदी की, तो हिंदी में भी मैं सेम चीज़ बोलूँगी, जो वर्णमाला के अक्षर हैं उनको लिखना, उनको पढ़ना, उनसे शब्द बनाना, जैसे क, क से क्या होगा कबूतर, क से क्या होगा कलम. तो दो के वर्ड,
तीन अक्षर के वर्ड, ये सारी चीज़ें धीरे धीरे बच्चों को आप बता सकते हैं, याद करवा सकते हैं। इसके अलावा वो उसे लिखना भी अब सीखते हैं, क्योंकि बच्चे अब 4 से 5 साल के हो गए, उंगलियों में काफ़ी ताकत हो जाती है, तो बच्चे अब मोटा मोटी लिखने की शुरुआत करते हैं। इसके अलावा वो पोएम्स जो हिंदी में होते हैं वो अच्छे से बता सकते हैं, हिंदी में और भी कई चीज़ें वो बताने लगते हैं। अब बात करते हैं मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में बच्चे अब काउंटिंग बता सकते हैं, काउंटिंग 1 से 50 तक वो आसानी से बता सकते हैं। इसके अलावा वो रिवर्स काउंटिंग भी बताते हैं, काउंटिंग वो लिखना, नंबर्स को लिखना, रिवर्स लिखना। इसके अलावा इसी कुछ टेबल्स की भी शुरुआत कर सकते हैं। इसके अलावा बिग स्मॉल, जैसे यहाँ पे 3 एप्पल है या 2 एप्पल है, तो विच इज़ बिग, तो ये बिग और स्मॉल का डिफरेंस जो है वो बता कर सकते हैं। इसके अलावा डिफरेंट शेप्स को पहचानना वो शुरू कर सकते हैं, थोड़ी बहुत वो एडिशन बेसिक वो करने लगते हैं। मैथ्स में अगर हम बहुत डिटेल में जाएंगे तो मैथ्स के जो नंबर हैं 1, तो 1 का स्पेलिंग क्या होता है O-N-E-1, 2 का T-W-O-2, तो इस तरह से वो 11, इस तरह से वो 10 से 20 स्पेलिंग भी आसानी से याद करते हैं। अब बात करते हैं सोशल अवेयरनेस की, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे आपको बहुत ध्यान देना है, बिकॉज ये बहुत ही वाइड है और इसकी प्रैक्टिस जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है, इस तरह से बच्चों को पूछ पूछ के, बता बता के, रिपीट करके आप करवाएंगे। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले अबाउट माई सेल्फ से। अबाउट माई सेल्फ पर मैंने काफ़ी वीडियोज़ भी बनाए हैं, बट मैं यहाँ भी बता देती हूँ कि 4 से 5 साल के बच्चे अपने बारे में बता सकते हैं, जैसे वॉट इज़ योर नेम, वॉट इज़ योर फादर्स नेम, वॉट इज़ योर मदर्स नेम, हाउ ओल्ड आर यू, वैन इज़ योर बर्थडे, तो ये अबाउट माई सेल्फ वो आपके बारे में हुआ। तो इसे आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में बच्चों को आप बताएंगे और याद करवाएंगे। अबाउट माई सेल्फ में क्या क्या चीज़ें आएंगी, उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के एंड में दिया है, तो वो चीज़ें आप देखेंगे। इसके अलावा बच्चे बॉडी पार्ट्स के नेम आसानी से बता सकते हैं, जैसे दिस इज़ हेड, दिस इज़ नोज, दिस इज़ ईयर, दिस इज़ आइज, ठीक है। इसके अलावा बच्चे फिंगर्स के नेम, जी हाँ, जैसे ये थंब हो गया, इंडेक्स फिंगर हो गया, जो अभी आपने वीडियो में देखा आशी बता रही है, ये चीज़ें बता सकते हैं बच्चे। मंथ्स के नेम बता सकते हैं बिल्कुल आसानी से, तो मंथ्स के नेम आप याद कराएंगे। इसके अलावा हाउ मेनी डेज आर इन अ वीक, एक वीक में कितने दिन होते हैं, ये एक टॉपिक आप बच्चों को याद करवाएंगे। इसके अलावा रेनबो में कितने कलर्स होते हैं, व्हाट इज़ रेनबो एंड हाउ मेनी कलर्स आर देयर इन द रेनबो, ये चीज़ें आप याद कराएंगे। इसके बाद आप बच्चों को थोड़ा बहुत सीजन्स के बारे में बताएंगे, जैसे ये समर सीज़न है, समर सीज़न में हम क्या करते हैं, विंटर सीज़न में क्या करते हैं, रेनी सीज़न में क्या करते हैं, तो ये चीज़ें आप बच्चों को करवाएंगे। इसके अलावा थोड़ा हम आगे बढ़े तो जो आप बेसिक पहले भी करवा रहे होंगे, फ्लावर्स के नेम, ट्रांसपोर्ट के नेम, इसके अलावा हेल्पर्स के नेम, हु हेल्प अस, जैसे कारपेंटर हो गए, प्लम्बर होंगे, तो ये सारी बुक्स में भी आपको मिल जाएंगी, जो 4 से 5 साल के बच्चों की बुक्स होती है LKG की, वहाँ भी आपको बहुत डिटेल में रहेगा, तो वो भी चीज़ें आपको बच्चे को बार बार पिक्चर्स के हेल्प से बोल बोल के, बता बता के याद करवाना है और समझाना है कि क्या होता है। इसके अलावा जैसे बेसिक जो कलर्स पहचानना है वो बच्चे हमारे अब कर सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं, पेंट कर सकते हैं, राइटिंग उनकी अब थोड़ी बहुत इम्प्रूव होने लगती है, पहले तो वो बस स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, ये सब चीज़ें ट्रस्ट कर रहे थे, बट नाउ दे कैन राइट, वो एक अल्फ़ाबेट लिख सकते हैं, बहुत एक्यूरेटली, बट मोटा मोटी वो एक्यूरेट अब लिखने लगते हैं। अगर हम और डिटेल में जाएँ तो बच्चे अब थोड़ा बहुत टेबल्स भी अगर उनको प्रैक्टिस कराया जाए तो वो याद कर सकते हैं। इसके अलावा व्हाट इज़ हॉट, व्हाट इज़ कोल्ड, अपोजिट वर्ड जो होती है, डे का अपोजिट क्या होता है, तो नाइट, तो ये भी बेसिक आप बताना आप शुरू कर सकते हैं। छोटे छोटे आप उनको वर्ड्स याद करा सकते हैं, जैसे ओ साउंड वर्ड, ए साउंड वर्ड, CAT कैट, MAT मैट, ओ साउंड वर्ड, CUT कॉट, MOT MOP मॉप, तो ये डिफरेंट चीज़ें जो हैं आप बच्चों को कवर करा सकते हैं। तो अगर आपके बच्चे 4 से 5 साल के हैं तो मैंने जो जो चीज़ें बताई हैं उनको बच्चों को ज़रूर पढ़ाएं, प्रैक्टिस करवाएं, याद कराएं, लिखने का अभ्यास ज़रूर कराएं, बिकॉज बच्चे लिखने से बहुत भागते हैं। इसके लिए मैं बोलूँगी कि डिफरेंट प्रॉप्स का यूज़ करें, कलर्स का यूज़ करें, इसको फ़नी और इंटरेस्टिंग बनाएं, डिफरेंट पैटर्न्स बनाएं और बच्चों को याद कराएं। तो ये रहा आज का वीडियो, आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो, हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। देखते रहें मॉमीज़ प्लैनेट इंडिया। थैंक यू।